तो हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में दिखाने जा रही हूँ सबसे ज़्यादा स्टफेस्ट रेसिपी आज तक के। कुछ पापा के परी जैसे लोग और पापा के परा भी जो बिल्कुल मेरी जैसी है, उनको सर्च करना पड़ता है हाउ टू कुक राइस। तो आज आपको दिखाने जा रही हूँ ये न्यू जनरेशन राइस बनाना कैसे सिखाएंगे। तो सेम प्रोसेस में आप कोई भी राइस बना सकते हो, कोई भी मतलब कोई भी। तो हमने आज क्या सीखा दोस्तों, कैसे राइस बनाते हैं। तो ऐसे ही टफेस्ट रेसिपी पाने के लिए मुझे हमेशा देखते रहिए। तो आज के लिए अलविदा मेरे प्यारे दोस्तों।